السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہن اللہ کا فضل ہے ابھی ابھی الحمدللہ نماز تراویح کے اندر دسویں پارے کی تلاوت کی گئی ہے اللہ نے ہمیں اسے سننے کی توفیق عطا فرمائی ہے پارے کا نام ہے وَعْلَمُوا اور اس پارے کے اندر 120 پر 8 آیتیں اللہ کے کرم سے موجود ہیں دو سورتیں اس پارے کا حصہ ہیں پہلی سورت سورة الانفال ہے اس کی 30 پر 5 آیتیں ہیں اور دوسری سورت سورة التوبہ ہے اس کی 90 پر 3 آیتیں ہیں کل ملا کر اس پارے کے اندر 120 پر 8 آیتیں اللہ کے فضل سے موجود ہیں جہاں تک مضامین کا تعلق ہے اس پارے میں کون کون سے مضمون اللہ عز و جل نے بیان کیے ہیں اہم مضامین یہ ہیں مال غنیمت کیسے باٹا جائے گا اگر مسلمانوں کو مال غنیمت ملتا ہے اس کو کیسے تقسیم کیا جائے گا یہ پہلا مضمون ہے دوسرا مضمون ہے آداب جنگ جنگ کے ادب کیسے ہیں کس کے جنگ کرنے کے آداب اسلام میں کیا ہیں سبحان اللہ جنگ کے بھی آداب ہیں ہمارے دین میں اور وہ آداب کیا ہیں یہ دوسرا مضمون 40 پر 5 نمبر کی آیت میں اللہ عز و جل نے بیان کیا ہے تیسرا مضمون اتحاد کتنی بڑی چیز ہے اللہ عز و جل نے 60 پر 3 نمبر کی آیت میں اسے ان لفظوں میں کہا وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ اللہ نے دلوں میں محبت کو ڈالا ہے اللہ نے دلوں میں محبت کو ڈالا ہے لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ ساری زمین بھی خرچ کر دیں لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ساری زمین بھی اگر آپ خرچ کر دیں تو بھی لوگوں کے بیچ میں آپ محبت نہیں ڈال سکتے لوگوں کو ایک نہیں کر سکتے یہ اللہ نے کیا ہے یہ اللہ کا کرم ہے یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے آیت نمبر 60 پر 3 میں اللہ نے اس کو بیان کیا ہے آیت نمبر 60 پر 7 سورة الانفال کے اندر بدر جو پہلی جنگ ہوئی ہے اس کے قیدی سامنے کھڑائے گئے ہیں وہ قیدیوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے سبحان اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا ان قیدیوں کو کیا کیا جائے کیا ان کو مارا جائے ان سے فدیہ لیا جائے ان کو معاف کر دیا جائے ان کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دو بڑے صحابہ اکرام نے ایک طرف عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بار بار ایک مشورہ دیا اور دوسری طرف ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ایک مشورہ دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ گئے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشورے کو نہیں لیا اللہ نے قرآن کی آیت عمر کے مطابق اتاری رضی اللہ آج کی نماز تراویح میں نوجوانوں آپ کے لیے دو آیتیں ایسی ہیں ایک 60 پر 7 نمبر کی آیت سورہ انفال اور دوسری 80 پر 4 نمبر کی آیت سورہ توبہ یہ دونوں آیتیں موافقت عمر میں اتاری گئی ہیں حضرت عمر کے مطابق اللہ نے قرآن مجید کو اتارا ہے سبحان اللہ جی ہاں کسی کو بنانا ہے ہیرو بناؤ ان کو جن کے مطابق رب ذوالجلال نے قرآن مجید کو اتارا ہے پھر ایک 22 نمبر کی 22ویں پارے میں ایک اور آیت آئے کی آیت الحجاب کون سی حجاب سب سے بڑا مسئلہ آج کا کرنٹ ٹاپک سلگتا ہوا موضوع جی اس میں بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتارا ہے انشاءاللہ وہاں میں حضرت عمر کے بارے میں کچھ آپ کے سامنے کہوں گا آیت نمبر 60 پر 7 پھر شروع ہوتی ہے ایک ایسی صورت پورے قرآن مجید کے اندر واحد اکیلی ایسی صورت ہے جس کے شروع میں آپ بولیں گے جس کے شروع میں بولو نا بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے کیوں نہیں ہے آج میرے سے سن لیجئے انشاءاللہ
क्यों सारे कुरान में 114 सूरतों में सिर्फ एक सूरत ऐसी है जिसके शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं लिखा गया है? क्यों नहीं लिखा गया है? आज इंशाल्लाह ये दर्स में अल्लाह ने चाहा तो वो जवाब आपको इंशाल्लाह ताला मिलेगा। इसके बाद सूरह तौबा, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी सूरत है, बहुत अजीम सूरत है, बड़ा अच्छा इसका मजमून है। आयत नंबर 17, आयत नंबर 18 सूरह तौबा के अंदर, कोई भी शख्स अल्लाह का घर बनाता है, मस्जिद बनाता है, तो उसकी क्या फजीलत है? बनाने की फजीलत क्या है? आबाद करने की फजीलत क्या है? आबाद करने से मुराद मस्जिद को माशाल्लाह आप लोग आबाद करके रखे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आइंदा भी आपको इसकी तौफीक अता फरमाए, उसकी फजीलत क्या है? 17 और 18 नंबर की आयतों में अल्लाह ने बयान किया। 24 नंबर की आयत है, अल्लाह ताला ने सवाल किया है, तुम्हारे पास कौन सी चीज ज्यादा महबूब है? قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها. 8 चीजें अल्लाह ने नाम ली, कितने? हो सकता है मैं इस पर ना कहूं, मैं तफसील में जब आऊं ये मुझसे छूट जाए, इसलिए मैं जरा ठहर के कहता हूं। 8 चीजों का नाम अल्लाह ने लिया, फिर अल्लाह ने हमसे एक सवाल किया, ये 8 चीजें ज्यादा महबूब हैं तुम्हारे पास या अल्लाह और उसके रसूल ज्यादा महबूब हैं? हमसे सबसे पूछा है अल्लाह ने, 8 चीजें क्या है जानते हैं? मेरे साथ बोलो एक एक करके, कुल इनका ना आबाओकुम, पहले नंबर पर बाप, कौन बाप? हमें प्यारा है नहीं है हमारा बाप? कुल इनका ना आबाओकुम। सेकंड, अबनाओकुम, बेटा हमारा। आबाओकुम व अबनाओकुम। तीसरा, इखवानुकुम, हमारा भाई। बाप, बेटा, भाई, लगातार 3। आबाओकुम व अबनाओकुम व इखवानुकुम। चौथे नंबर पर व अज़वाजुकुम, बीवियां। पांचवें नंबर पर वाशीरतुकुम, सारा खानदान हमारा। सुभान अल्लाह, क्या तरतीब है रब्बेजुल जलाल की, कैसी तरतीब है जी। 5 याद हो गए, आबा, अबना, इखवान, अजवाज, अशीरा, वाशीरतुकुम, वअमवालुन इक्तरफ्तुमूहा, तुम्हारा माल। सुभान अल्लाह, ये तो बाप से ज्यादा प्यारा है हमको जी। वअमवालुन इक्तरफ्तुमूहा, छठी चीज, सातवीं चीज। सुभान अल्लाह, वह तिजारा, क्या बोलो? तिजारा, और तुम्हारी तिजारत, तुम्हारा कारोबार, तुम्हारा बिजनेस। व तिजारतुन तख्शौन कसादहा, हमेशा तुम्हें डर लगता है कि कहां ये कारोबार नीचे चला जाएगा, कहां ये कारोबार खत्म हो जाएगा, कहां कंपटीशन ज्यादा हो जाएगा। व तिजारतुन तख्शौन कसादहा, कितनी हुई? 7। 8वां, वो मसाकिन तरदौनहा, तुम्हारे घर जिसमें तुम सुकून से रहते हो, तुम्हारा मस्कन। ये 8 चीजें अल्हम्दुलिल्लाह रब ने जो कहा है 100% सही बात है। अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूली, ये ज्यादा महबूब है या अल्लाह उसके रसूल ज्यादा महबूब है? झूठ नहीं बोलना रमजान में बैठकर, रमजान में बैठ के झूठ नहीं बोलना। अगर नहीं है तो भाई भाई को क्यों मार रहा है? अगर नहीं है, सगा भाई सगे भाई का कत्ल क्यों कर रहा है? प्रॉपर्टी के मसले में बाप को बेटा क्यों मार रहा है? मार रहा है, नहीं मार रहा है? प्रॉपर्टी के मसले में बाप का कत्ल बेटा क्यों कर रहा है? इसी शामपुर रोड में सगे भाई ने भाई को मार के दफन कर दिया है और हमें पता तक नहीं चला, उसी ने कंप्लेंट भी किया, तहकीक की गई तो पता चला भाई ने मारा है। प्रॉपर्टी का मसला है कौन सा? कुरान में अल्लाह कहता है, सुभान अल्लाह, कुरान में अल्लाह कहता है सबसे ज्यादा मोहब्बत अल्लाह उसके रसूल से होनी चाहिए। सुभान अल्लाह, आयत नंबर भूल गए, जोश में मैं आया तुम्हें भूल गए। आयत नंबर क्या जी? ऐसा एकदम आवाजान करे तो क्या भी सुनाई देता। आयत नंबर 17, 18, 24, आयत नंबर 24। 30 पर एक आयत नंबर जहन में रखो, बहुत अहम आयत है। उलमा को माबूद मत बनाओ, क्या कहता है अल्लाह ताला? पूरे कुरान की बहुत बड़ी आयत है ये। इत्तखदू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह, जी हां, यहूद और नसारा ने अपने उलमा को, अहबार को, सुभान अल्लाह, रब बना लिया है। रब बनाने का माना क्या है? आप में से अक्सर लोग तकरीबन तफसीर में बैठ के सुने हैं, बहुत बड़ा माना है आयत नंबर 30 पर एक में। उसके बाद 35 और 36 दो आयतें बड़ी अहम हैं। 30 पर 5 नंबर की आयत है, थोड़ा खामोश बैठो मेरे बच्चों। 30 पर 5 नंबर की आयत करीमा है, जिसके पास माल है वो जकात नहीं अदा करता है, बहुत सारा सोना है, जी हाँ माशाल्लाह लोग बड़े शान से देते हैं, वो सौरन, कौन क्या बोलते हैं, सौरन ग्राम छोटा है, सौरन 50 सौरन, उससे बढ़कर क्या तोला बोलते नहीं, क्या बोलते हैं, 50 तोला, जी हाँ, शान है हमारी, हमारे खानदान में तोले से नीचे हम उतरते ही नहीं है। मगर जब जकात देने की बारी आती है तो
तो जनाबे आली उसकी जकात निकालते ही नहीं है, 100-100 तोले सोना रखकर शाम की तरह बैठे हुए हैं और उसकी जकात नहीं निकालते हैं। ऐसे सारे लोगों को अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने 30:5 नंबर की आयत सूरह तौबा के अंदर कहा, इसी सोने को अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के रोज गर्म करेगा, तपाएगा, गर्म गर्म बना के इसी सोने से अल्लाह तबारक व तआला पहनने वाले लोगों के पेशानियों को दागेगा और यहां बाजुओं को दागेगा और पीठ को दागेगा। इसलिए कि ये तीन चीजें ऐसी हैं जहां से ये सोना पहनकर दिखाते हैं जी, सोना पहनकर शादी में मिलते हैं ना दो लोग, क्या बात करते, मतलब तुम्हें कितना डाले हमें कितना डाले। जी हां, सबसे ज्यादा परेशान नौजवान का हो रहा है मालूम, सोना खरीदने में सारा इंतजाम शादी का होता है, सोना खरीद में हार जाता, कर्ज लेके खरीदता है, सुभान अल्लाह। इसकी जकात इंशाल्लाह निकालना, आयत नंबर 30:5 से 20 आयतें जंग तबूक के बारे में हैं। एक आयत कुछ सुनो ना सुनो, मेरी जबान से आप ये आयत जरूर सुन के यहां से उठ के जाओ। आयत नंबर 60, जकात किसे देना है, कौन आया, मैं उनको दे सकता हूं क्या, मैं उनको दे सकता हूं क्या, अल्लाह के लिए 10-15 मिनट बैठो सुन लो, किसे जकात देना है। अल्लाह ने कुरान में आज की नमाज तरावी के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने 60वें नंबर की आयत में बयान कर दिया, अगर वो आ रहा है तो देना है उसे इंशाल्लाह, अगर वो नहीं आ रहा है तो जकात आप नहीं दे सकते। मैंने तकरीबन पारा कवर कर लिया है अल्हम्दुलिल्लाह, अगर अभी भी उठे जैसा मैं रोज कहता हूं तब भी हम कामयाब हैं, एक हद तक हमने पारे को कवर किया है। मगर इसमें से एक दो तीन बातें जरा तफसील से हम बात करके बात आगे लेकर जाते हैं। खासकर नौजवान साथियों आपसे गुजारिश है, हमारे दीन पर जो एतराजात अक्सर किए जाते हैं आज के पारे में उनका जवाब मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा जबरदस्त जवाब उन एतराजात का अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से मौजूद है। जरा दिमाग लगाकर अल्लाह के लिए सुन लो, बहुत सारी चीजें हल हो जाएंगी। आज न्यूज चैनलों में बैठ के जो हमारे दीन पे इल्जाम लगाते हैं किसी बादशाह के बारे में, फलां के बारे में, दो तीन बातें सुन लो, जहन में बिठा लो, बहुत काम आएंगे आपको इंशाल्लाह। पहली चीज जो है माल गनीमत, कौन सी माल गनीमत, तीन किस्म का माल है, तीन किस्म का माल जहन में बिठा लो अच्छी तरीके से। अगर दुश्मन से लड़ाई होती है, दुश्मन हार जाता है, उससे जो माल मिलता है उसको बोलते हैं माले गनीमत। पहले जायज नहीं था, हमारी उम्मत के लिए अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने इस माल को जायज किया है। दूसरा एक माल होता है माले फ़ै, जाके बैठ जाते हैं एकदम कहां न्यूज चैनल में, इसे सर भी नहीं मालूम पैर भी नहीं मालूम, थुकाले थुकाले को आते रहते, थुकाले थुकाले को आते, एक तो उन्हें बोलने देता नहीं जी, बीच बीच में बात काटते रहता है, और इसे तालीम भी नहीं, इल्म भी नहीं है, कुरान की एक आयत का एजुकेशन नहीं है, जाके वहां बैठ गया है। एक क्या है माले गनीमत, दूसरा माले फ़ै, क्या बोलते हैं वो माल जो बगैर लड़े के कभी कभी मिल जाता है, इसको क्या बोलते, कितनी बारीकी है, लड़के जीत के मर के जो माल लेते हैं उसे माले गनीमत, बगैर लड़े के कभी सामने वाला दे देता है उसको क्या बोलते हैं माले फ़ै। और एक माल है जिजिया, आज ये मुल्क में इसे बहुत बड़ा इशू बनाया गया है, बहुत बड़ा इशू, टैक्स, मुसलमान टैक्स लिए हैं, जिजिया लिए, पढ़ो कुरान की आयतों को पढ़ो अल्लाह के लिए, सुभान अल्लाह, जो मुसलमान है वो जकात अदा करेगा सुभान अल्लाह, और जो गैर मुस्लिम है वो जिजिया अदा करेंगे, उसके बदले में हुकूमत की जिम्मेदारी है, उनकी जान की, उनकी माल की और सारी चीजों की हुकूमत जिम्मेदारी लेती है, उनकी हिफाजत करेगी सुभान अल्लाह। उनको जकात नहीं है, मुसलमानों पर जकात है, मुसलमानों से भी लिया जाता है, ये इल्म हमारे भाइयों को नहीं है और जाकर बैठ के थुका लेकर वहां से आते रहते हैं। वालमु अन्नमा गरीम तुम, एक बात हो गई जहन में बिठा लो। दूसरी बात, एक मैं सवाल करता हूं, मेरा जज्बाती सवाल है, आपको भी लगेगा यह सवाल इंशाल्लाह। अल्लाह के रसूल बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर कैसा चलता था, मेरा सवाल है आपसे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर कैसा चलता था। पहली आयत जवाब है उसका, 10वें पारे की पहली आयत जवाब है उसका, सुभान अल्लाह। अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, मेरी पूरी जिंदगी में मैं 3 दिन लगातार कभी खाना नहीं पकाई, मेरी पूरी लाइफ में जब तक मैं नबी की बीवी बनकर सुभान अल्लाह जितनी वक्त अल्लाह ने मुझे दिया गुजारने का उनके साथ, कभी पूरी जिंदगी में 3 दिन मेरा चूल्हा नहीं जला। और वो खंदक की जब जंग हुई, हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, 3 महीने मेरे घर में सिर्फ दो काली चीजें थी, क्या थी,
दो काली चीजें, काली चीजें, उसी पर मैं और मेरे शौहर 3 महीने गुजारा किए। क्या है दो काली चीजें? वो एक खजूर और एक पानी। सुभान अल्लाह, एक खजूर एक पानी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी जिंदगी जो चलती थी, आज के पारे में कुछ उसमें बताया गया है। आप नौजवानों भड़को नहीं, जोश में नहीं आओ, पहले इल्म हासिल करो, पहले इल्म हासिल करो, फिर उसके बाद आपको खुद मोहब्बत होगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से, फिर किसी को आप इंशाल्लाह आराम से जवाब दे पाओगे, आराम से। और मेरा यह मानना है, सामने वाले को मेरे नबी के बारे में नहीं मालूम है, इसलिए वह नबी के खिलाफ बोलता है। जिस दिन उसे मालूम हो जाएगा, वो मेरे से ज्यादा नबी से मोहब्बत करेगा। जी समझे आप मेरी बात, उसे नहीं मालूम है। अन्नासु आदा उल्लिमा जहीलो, अरबी जबान का एक मुहावरा है, लोग दुश्मन होते हैं उस चीज के जिसको नहीं जानते, जब जानना शुरू करते मोहब्बत शुरू हो जाती है। सुभान अल्लाह, मसला यह है, यहां मुसलमान को नहीं मालूम है नबी क्या है, तो क्या जाके गैर को बताएगा वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। सुन लो, माल गनीमत जो माल है उसमें से 1/5 हिस्सा दिमाग में रखो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिस्सा है। जो भी माल गनीमत आता है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, 1/5 हिस्सा। फइन्ना लिल्लाहि खुमुसहु वलिर रसूल, अल्लाह का, रसूल का, रिश्तेदारों का, यतीमों का, मिस्कीनों का और मुसाफिरों का जो 1/5 हिस्सा किया जाता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उसमें से थोड़ा मिलता है। सुभान अल्लाह। दूसरी चीज, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हदिये लोग लाकर देते। क्या करते थे? हदिये। 3 चीजें जहन में बिठाओ, हदिये लोग लाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया करते थे। 2 बातें हो गई, माल गनीमत का 1/5 हिस्सा और हदिये लोग लाकर अल्लाह के रसूल को देते। एक चीज है, अल्लाह हमारे नौजवानों को उसमें आगे बढ़ाए। नमाज में हमारे आइडियल कौन है? हम किसकी तरह नमाज पढ़ेंगे? मुझे जवाब चाहिए, इतना ढीला जवाब नहीं चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह नमाज पढ़ेंगे इंशाल्लाह, कोशिश करेंगे। जकात आपकी तरह देंगे, हज आपकी तरह करेंगे। क्या कारोबार नबी की तरह नहीं करेंगे? कारोबार में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोल मॉडल नहीं बनाएंगे? जरूर बनाएंगे। एक तीसरा भी था, नबी होने से पहले आप बेहतरीन ताजिर थे, तिजारत के जरिए से भी अल्लाह तबारक व तआला आपको आमदनी फरमाता था। ये 3 जराए अहादीस में बताए गए हैं जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर चला करता था। एक प्यारी सी हदीस आप भाइयों के हवाले करूंगा, कहीं बात मेरी दूसरे में रह ना जाए, आपको बड़ी खुशी होगी इंशाल्लाह। सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन कहते हैं, जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हदीस याद रखेंगे आप इंशाल्लाह, हमेशा याद रखेंगे, अल्लाह के रसूल कैसे हैं, और सामने रखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और इधर एक तरफ रखो आज के सारे पंडितों को, आज के सारे पुजारियों को। जब मरता है कोई पुजारी, कोई बाबा, सुभान अल्लाह, हजारों करोड़ छोड़ के मरता है। कितने? हजारों करोड़ छोड़ के मरता है। और जब अल्लाह के रसूल मर रहे हैं, सुभान अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में चराग में डालने के लिए तेल नहीं है, आपके सच्चे होने के लिए इतना बस है आपके। और आपने वसीयत की, मेरे मरने के बाद अगर कोई मेरी प्रॉपर्टी रहे तो मेरी औलाद को नहीं मिलेगी, मेरी प्रॉपर्टी मेरे मरने के बाद मुसलमानों में बांट दी जाएगी, मेरे बच्चों को उसमें एक फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। सुभान अल्लाह, आपने वसीयत की है। आपके इंतकाल के बाद हजरत अली आए रजी अल्लाह अन्हु, एक घर था आपका सिर्फ, आपको आबा व अजदाद से मिला था। हजरत अबू बकर सिद्दीक के पास आए, कहा एक घर नबी का है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 7 बच्चे हैं। कितने? 7 बच्चे हैं, 3 मर्द बच्चे, 4 भाई को बच्चे हैं, 6 का इंतकाल हो गया है, नबी अपने हाथों से दफनाए हैं अपनी जिंदगी में। कितने? 6 बच्चों को। आप जब इंतकाल हो रहे हैं तो एक बच्ची है वो हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा, हजरत अली आकर कहते हैं एक ही बच्ची है, वो जो घर है वो हमें दे दीजिए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हा एक हदीस बयान करते हैं, अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अंबिया जो होते हैं, जो भी अंबिया छोड़ के जाते हैं वो बच्चों को नहीं आता है, वो बच्चों को नहीं दिया जाता, नबी की जो भी प्रॉपर्टी है वो आम लोगों में बांट दी जाती है। जैसे ही अबू बकर ने कहा, हजरत अली चले गए। सुभान अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक और अच्छी बात मैं इंशाल्लाह बोलकर, आदाब जंग या कोई एक चीज पर बोलकर बात इंशाल्लाह हम खत्म कर लेते हैं। क्या बोलते हैं आप लोग? क्या बोलते हैं इंशाल्लाह? ठीक है भाई, ताजे हैं ना, चल सकते हैं मेरे साथ थोड़ी देर और इंशाल्लाह 5-10 मिनट इंशाल्लाह तरह, ठीक है?
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजा आया सामने। शुरू में जब जनाजा आता था अल्लाह के नबी के पास उतना पैसा नहीं था, पूछते इस जनाजे पर कोई कर्ज है क्या? अगर कर्ज है तो नबी करीम सल्लम उसकी जनाजे की नमाज नहीं पढ़ाते थे शुरू में। बाद में जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने कुछ दिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते थे अगर किसी जनाजे पर कोई कर्ज है तो वह मैं अदा करूंगा। सुभान अल्लाह, किसी जनाजे पर कोई कर्ज है, फालिया कदा वह फालिया, उसकी कदा मेरे ऊपर है, मैं उसकी कदा करूंगा। सुभान अल्लाह, मेरे भाइयों ऐसे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। एक वादा करो आप आज की इस मजलिस में, इंशाल्लाह डरो नहीं, वादा करो इंशाल्लाह ताला कम से कम आप लोग नबी की जिंदगी को पढ़ेंगे इंशाल्लाह। जोर से जी, कैसे कैसे निकम्मों की जिंदगी को पढ़ते हो तुम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। एक बात है बड़ी अहम चीज, आदाब जंग आज बताए गए हैं। सुभान अल्लाह, सारे आदाब नहीं बताऊंगा, वक्त की कमी है, एक अदब बताऊंगा और एक कुरान की आयत आपसे पढ़ाकर आपसे पूछूंगा आज के हालात ये आयत के मुताबिक हैं नहीं है, आप मुझे जवाब देना इंशाल्लाह। आयत नंबर 40 पर 5, मैंने इसके बारे में दो सफे नोट किए हैं और टाइम उतना मेरे पास नहीं है। एक बात कहता हूं, जंग के अंदर अल्लाह तबारक व तआला कहता है वला तनाज़ऊ, बोलो मेरे साथ जोर से बोलो, दुआ करो अल्लाह इस बाबरकत रात में मुसलमानों को अमल की तौफीक अता फरमाए। आपस में मुसलमानों झगड़ा मत करो, अल्लाह कह रहा है मुसलमानों आपस में इख्तलाफ मत करो, क्या करो? लड़ो नहीं आपस में, बहुत लड़ चुके हैं, बहुत लड़ चुके हैं। अगर मुसलमान आपस में लड़ेंगे, आपस में इख्तलाफ करेंगे, नुकसान क्या होगा? क्या नुकसान होगा भाई, क्या नुकसान होगा? मुसलमान आपस में लड़ेंगे और लड़ते रहेंगे, इतना लड़ते हैं इस लड़ाई में, इस इख्तलाफ में अल्लाह माफ फरमाए, हम इतनी दूर जा चुके हैं कि एक कोर्ट में बाकायदा हमारे एक अच्छे मदनी आलिम, बड़े आलिम, उन्होंने कहा कि एक आदमी ने जो है एक स्टेटमेंट दिया एक पेपर के अंदर, स्टेटमेंट ये था सारे मुसलमान काफिर हैं। क्या स्टेटमेंट, जरा बोलो ना, सारे मुसलमान काफिर हैं। तो जो स्टेटमेंट देने वाला आदमी था उससे लोगों ने पूछा किस बात पर स्टेटमेंट दिया, तो इलाहाबाद कोर्ट में अभी जो क्या प्रयागराज हो गया ना वो, उस कोर्ट के अंदर उसके खिलाफ केस किया गया, ये आदमी कहता है सारे मुसलमान काफिर हैं। केस वो जीता, मुसलमान नहीं जीते, केस वो जीता। कैसे जीता मालूम, सारे फतवे लेकर आया, वो सारे फतवे लेकर आया, कहा ये जमात ने इस जमात को काफिर कहा है, इस जमात ने इस जमात को काफिर कहा है, इस जमात ने इस जमात को काफिर कहा है, मुसलमानों की कोई जमात ऐसी नहीं है जो एक दूसरे को काफिर नहीं कहती, ये मेरा स्टेटमेंट नहीं है, ये एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को काफिर कहता है। सुभानअल्लाह, इतनी दूर जा चुके हैं हम, बहुत लड़ते हैं और खुतबे भी हमारे लोगों को वही पसंद आते हैं जो एक दूसरे के खिलाफ कहे जाए, बाहर निकलकर कहते हैं क्या खुतबा दिया मौली साहब आपने, झाड़ दिया आपने उनको, क्या बोलते हैं, आपने झाड़ दिया उनको, इख्तलाफ करते करते इस मकाम पर हम आ गए हैं। अल्लाह ताला कम से कम इस मौके पर हमें, अल्लाह हमें अकल सलीम अता फरमाए और उम्मत को मिलने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। याद रखें इंशाअल्लाह ताला अगर इख्तलाफ करेंगे तो क्या होगा, क्या होगा जी, बिस्मिल्लाह ऐसा बोल दिया तो तुम उठ के चले जाओगे, भूल जाओगे, इसलिए पूछ के बोल रहा हूं, क्या होगा इख्तलाफ करोगे तो क्या होगा, चलिए अब बोलता हूं, सुनेंगे जहन में बिठाएंगे इंशाल्लाह। दो लफ्ज अल्लाह ने कहे, अल्लाह कभी अल्लाह का कलाम गलत नहीं हो सकता, अल्लाह ने दो लफ्ज कहे अगर तुम इख्तलाफ करोगे, फतफशलू, बोलो मेरे साथ जोर से बोलो, वतذهب ريحكم, अल्लाह का कलाम है, अगर मुसलमान इख्तलाफ किया तो आपस में मुसलमान बुजदिल हो जाएंगे, डर जाएंगे, पहले क्या होगा डर। मुझे तो ऐसा लगता है अल्लाह का उतना डर नहीं है आज जितना एक दो आदमी का डर मुसलमानों को लगा हुआ है, क्या डरते हैं, क्या डरते हैं, सुभान अल्लाह जी, हुकूमतों का डर, पॉलिटिकल लीडरों का डर, कब क्या हो जाएगा, बुजदिल अंदर से खोखले हो गए हैं। अल्लाह कहता तुम खोखले हो जाओगे, आपस में इख्तलाफात का यह नतीजा है। दूसरा क्या प्यारा लफ्ज है अल्लाह का मालूम, व तज़हब रीहुकुम, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, अल्लाह का लफ्ज है, कोई पूछने वाला नहीं होगा, सबसे कमजोर हो जाओगे तुम,
हर कौम तुम्हें टेढ़ी निगाह से देखेगी, आपस में मिलने की कोशिश करो, अगर मुख्तलिफ हो गए तो अल्लाह की ये दो लफ्ज जो आज की नमाज तरावी के अंदर हैं, जो सही है गलत है जी, रब ने जो कहा है सही है गलत है, अल्लाह मुसलमानों को एक बनने की तौफीक अता फरमाए, मुत्तहिद बनाए अल्लाह मुसलमानों को। एक बात रह गई तो फिर पूरा मसला ही रह जाएगा, ज़कात किसे देना है, ये मैं बोलकर आज का ये दर्स इंशाल्लाह खत्म कर लेता हूं। आप इनको उनको क्या उनको दे सकते हैं, इनको दे सकते हैं, उसके बजाय अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने आयत नंबर 60 सूरह तौबा के अंदर अल्लाह ने 8 लोगों का नाम लिया, कितने 8 लोगों का अल्लाह ने नाम लिया है। हो सके तो ये जो क्लिप रिकॉर्ड कर रहे हैं उनसे क्लिप ले लो, या फिर आप लिख के रख लो 8 लोग। अल्लाह ताला अगर इस वक्त आप ज़कात देने के काबिल नहीं हैं, अल्लाह से दुआ करो अल्लाह इतना माल आपको अता फरमाए कि आप ज़कात देने के काबिल बन जाए इंशाअल्लाह ताला। पहला, अल्लाह तबारक व ताला जो कहता है इन्नमस सदकात लिल फुकारा फकीर, पहला कौन है फकीर, दूसरा वल मसाकीन मिस्किन, दूसरे नंबर पर मिस्किन, तीसरा वल आमिलीन अलैहा, ज़कात वसूल करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में लोग जाते थे घरों घरों को और ज़कात वसूल करके लाते थे, ये आमिलीन अलैहा। तीन, चौथा वल मुअल्लफति कुलूबुहुम, दिलों को नरम करने के लिए, इस्लाम की तरफ फेरने के लिए, तालीफ कल्ब के लिए, कितने हुए गिनाओ एक बार जी, फकीर मिस्कीन जी, तीसरा आमिलीन अलैहा ज़कात उसूल करके लाने वाले, चौथा तालीफ कल्ब दिल नरम करने के लिए, इस्लाम की तरफ दिल को जो है झुकाने के लिए, तालीफ कल्ब के लिए, सुभान अल्लाह, चार हो गए। पांचवा और फिर रिकाब, गर्दन आजाद करने में, किसमें गर्दन आजाद करने में, जितने नौजवान मासूम हैं और जेलों में सड़ रहे हैं उनके पास केस लड़ने के पैसे नहीं हैं, ज़कात के माल से उन्हें निकाला जा सकता है, माले ज़कात से उन्हें निकाला जा सकता है। जिनके घरों में यह परेशानी नहीं है उन्हें इस परेशानी का इल्म ही नहीं है, और जिनके घरों में यह परेशानी है उन्हें पूछो क्या रमजान, क्या बकरीद, क्या ईद उल फितर, ईद उनको उस दिन होगी जिस दिन वो छूटकर घर में आएगा इंशाल्लाह। गर्दन आजाद करना है, इसको क्या बोलते हैं गर्दन आजाद करना। पांचवें नंबर पर ढूंढो ढूंढो जी, इतने सुस्त मत बनो, जो आया जैसा आया नहीं। और फिर रिका, पांचवा छठा वलगारिमीन, कर्जदार को ज़कात दे सकते हैं, किसको किसको ढूंढो कर्जदार कौन है, जी हां ये ढूंढना पड़ेगा कर्जदार कौन नहीं है, जी हां फिर हर आदमी बोलेगा मैं तो कर्जदार हूं मैं ज़कात नहीं निकालूंगा, ये बड़ा अहम मसला है। कर्जदार को ज़कात दे सकते हैं, कितने हुए 6। सातवां फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में, ये जितने भी लोग हमारे पास आ रहे रोज आप ऐलानात सुन रहे हैं ये सारे के सारे इस सातवें मद में आते हैं, अल्लाह के रास्ते में मदारिस आते हैं, अल्लाह के रास्ते में मराकिज आते हैं, अल्लाह के रास्ते में दावा सेंटर्स आते हैं, पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में बल्कि आइंदा भी हो सकता है, जिहाद फी सबीलिल्लाह भी इसके अंदर पहले नंबर पर आता है, साथ में ये सारे चीजें आती हैं, आप जो भी इनको दे रहे हो इंशाल्लाह ये मद में आएगा इंशाल्लाह। कितने हो 7। आखिरी नंबर पर जी मैं रुक जाता हूं, जरा पूछ के बोलेंगे बात खत्म करेंगे इंशाल्लाह। आठवां नंबर, आठवां नंबर बोलते 19 साल से वो पलटा पलटा को बोल रही मौली साहब, तुम्हें क्या करूं वही तो आयते हैं, आयतों तो मैं नहीं बदल सकता ना, आयतें तो वही हैं, वही तो मैं बोलूंगा आपके सामने, दूसरा क्या बोलूं मैं, वही सूरह फातिहा है, वही आयतें हैं, उन्हीं की तफसीर तो मुझे बयान करनी है जी। आठवां नंबर शौहर, क्या भाई सीधा उठाते ही सिक्स मार रही ना तुम्हें जी। आठवां नंबर कौन सा है, रिश्तेदार, रिश्तेदार ये सब में शामिल है, फकीर मिस्कीन कोई भी, जो गर्दन आजाद करना फकीर कोई भी, रिश्तेदार को देंगे तो डबल सवाब है याद रख लो, मगर आठवां नंबर इस कलामे इलाही में मैं चाहता हूं आप बताएं इंशाल्लाह, या होमवर्क देके छोड़ू, बचपन में होमवर्क लेते थे ना, होमवर्क तफसीर का होमवर्क लेके जाओ, कौन सा सुभान अल्लाह कितनी अच्छी बात है, तफसीर का होमवर्क लेकर जाओ, जजाकल्लाह खैर, बारकल्लाह फीकुम, बारकल्लाह फीकुम, कुरान है ये, कुरान की आयत है ये, इब्नु सबील अल्लाह का लफ्ज क्या है, क्या प्यारा लफ्ज है मालूम है, इब्नु सबील रास्ते का बेटा, इब्न कहते बेटे को, सबील कहते रास्ते को, मुसाफिर को अल्लाह ने क्या कहा,
इब्न सबील, रास्ते का बेटा, सुभान अल्लाह। अगर कोई मुसाफिर, कुछ को अभी तो नहीं दिख रहे, वरना यह भी एक ट्रेंड चल रहा था, मैं मुसाफिर हूं मेरा बटुआ चोरी हो गया है, मैं मुसाफिर हूं फला हो गया है, एक ट्रेंड चल रहा था, यहां भी दिखता वही अदबी, फिर दूसरे दिन वहां भी दिखता है, तीसरे दिन वहां भी दिखता है, यह भी चल रहा था। अगर कोई मुसाफिर है ऐसा जो मजबूर हो गया है, उस मुसाफिर को भी पहले ज़कात से आप दे सकते हैं। ये आठ लोग, सच्ची बात कहता हूं, इसे जरा तफसील से बोलूं तो आप समझ में आएगा, वक्त हमारे पास नहीं, 30 मिनट मेरे अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हो चुके हैं, इसलिए मैं तफसीलन नहीं, ऐसे किसी और मौके पर अल्लाह ने अगर मौका दिया, एक एक लफ्ज को मैं खोल खोल कर तुम्हारे सामने कहूंगा। एक पर मैं जरा दो बातें बोलूंगा, सिर्फ एक पर, मिस्कीन पर बोलूंगा। किसको? फकीर तो आप जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मिस्कीन पर मैं, उलमा इकराम ने कहा है, सही बुखारी में अल्हम्दुलिल्लाह इमाम बुखारी ने लिखा है, मिस्कीन किसे कहते हैं? आप ये एक समझ के यहां से चले जाइए इंशाल्लाह, बस ये एक है, अल्लज़ी ला यजीदु गिनन यगनी ही, इतने इतनी चीज नहीं है उसके पास कि उसकी जरूरत पूरी हो जाए, ठीक है, एक बात हुई। दूसरी बात, वला युफ्तनु लहू, उसके कपड़ों से नजर भी नहीं आता कि ये देने के लायक है, अच्छे कपड़े भी पहनता है, समझ में भी नहीं आता उसकी जरूरतें पूरी नहीं हो रही, कपड़ों से समझ में भी नहीं आता कि ये आदमी देने के लायक है, फयुसद्दकु अलैह। और तीसरी बात, वला यसअलुन्नास शय, कभी किसी से मांगता भी नहीं हो, मिस्कीन की सुबह इतनी गैरत उसके अंदर है, वो मांगता भी नहीं है, उसके कपड़े भी अच्छे हैं मगर उसकी अंदर बेहिसाब जरूरतें हैं। इसको जो नहीं पहचानता, अल्लाह कहता है कि वो जाहिल है। इसको पहचानो, कोशिश करो, खानदान में बहुत सारे लोग रहेंगे जिनको मांगना मौत के बराबर है, मर जाएंगे मगर किसी के सामने हाथ नहीं फैलाएंगे, इनको ढूंढकर इंशाल्लाह देने की कोशिश करो। अल्लाह ताला हमारी ज़कात को सही जगह पर अल्लाह हमें देने की तौफीक अता फरमाए। आज जो मजामीन हमने पढ़े हैं और जो नहीं पढ़ सके, अल्लाह सब पर अल्लाह हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। कलाम इलाही का अल्लाह हमें हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह मजबूरों की अल्लाह ताला मदद फरमाए। अल्लाह जो मासूम बच्चे, नौजवान बच्चे जो कैद खानों में हैं, अल्लाह उनकी मदद फरमाए, अल्लाह उनको रिहा फरमाए। आमीन। वो सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।